एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग कैंपिंग में आए हुए हैं और ये सुबह का टाइम है। तो धीरे धीरे यहाँ पे ना ठंड बढ़ते जा रहा है। तो जैसे जैसे ठंड बढ़ते जाता है ना, तो कैंपिंग धीरे धीरे बंद होने की कगार पे आता है। तो ये इस ईयर का लास्ट कैंपिंग होने जा रहा है, क्योंकि इसके बाद बहुत ज़्यादा ठंड बढ़ जाएगी, स्कूल खुल जाएंगे। तो सुबह का टाइम है, ब्रेकफास्ट कर रहे हैं फ्रेंड्स के साथ। अगर आप कहीं पे जाते हो तो उस चीज़ का मज़ा और दुगनी हो जाता है। तो अभी हम लोग ब्रेकफास्ट की तैयारी कर रहे हैं। ब्रेकफास्ट करने के बाद थोड़ा सा हम लोग आसपास के एरिया में जाएंगे, आसपास घूमने के लिए जाएंगे। और फिर बच्चे भी थोड़ा सा इधर उधर टहल रहे हैं। सुबह सुबह जो फीलिंग आता है ना, बहुत अच्छा आता है। थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का ठंड हवा चलती है और बहुत बहुत अच्छा लगता है। तो ये कैंपिंग फैमिली कैंपिंग है पेंसिल्वेनिया में, बहुत ही अच्छा है। और हम लोग का सिंपल आज ब्रेकफास्ट है, ब्रेड, सॉसेज और एग। तो ये ब्रेकफास्ट बहुत हेल्दी भी रहता है और पेट भी फुल कर देता है। तो इसके बाद हम लोग थोड़ा सा तैयार हो लेंगे और आसपास एक लेक है, थोड़ा सा स्प्रे पार्क है, तो वहीं पे जाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। होप करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगेगा। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू दी चैनल। आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो वीडियो थोड़ा सा क्लिप देख के आपको पता ही चल गया होगा कि हम लोग कैंपिंग आए हुए हैं। और हम लोग आए हैं पेंसिल्वेनिया, न्यू जर्सी से अराउंड 2 आवर्स के डिस्टेंस में है। तो यहाँ पे एक फैमिली कैंपिंग टाइप का है, तो काफ़ी अच्छा। यहाँ पे बहुत छोटे छोटे फार्म भी है। तो अभी हम लोग साथ में आए हुए हैं, 2 फैमिली हैं हम लोग के फ्रेंड्स, तो वो लोग के साथ ही आए हुए हैं। तो थोड़ा एक्सप्लोर कर रहे हैं। आज है, कल रात को हम लोग आए थे, फ्राइडे को, आज सैटरडे मॉर्निंग है। तो ब्रेकफास्ट हो गया है हम लोगों का और उसके बाद हम लोग थोड़ा सा निकले, सर्च किया कि यहाँ पे सामने कुछ फॉल्स भी है, तो उसी फॉल्स की तरफ जा रहे हैं। और ये जो कैंपिंग है ना, बहुत अच्छा है। बच्चों के लिए पार्क बनाया हुआ है, स्विमिंग पूल भी है। पता नहीं अभी वर्क कर रहा है कि नहीं स्विमिंग पूल, क्योंकि अब थोड़ा थोड़ा ठंडा भी पड़ रहा है, तो अब धीरे धीरे बंद भी हो जाएगा कुछ कुछ काम के लिए। तो देखते हैं। और आज का पूरा दिन आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो अगर आप इस चैनल में न्यू है तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फॉल्स की तरफ चलते हैं। और वेदर अच्छा है, मतलब यूजुअली क्या होता है कैंपिंग में, हम लोग जब भी आते हैं तो रात को बहुत ज़्यादा ठंडा लगता है, बट आज वेदर काफ़ी अच्छा है। तो इस सुहावने मौसम के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं। होप करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगेगा। आज मैं आप लोगों के साथ एक प्रोडक्ट शेयर करने जा रही हूँ, सीक्वे वाटर शूज़। सीक्वे इज़ अ ब्रांड दैट focuses on fashionable and sport water shoes. The shoes are lightweight, comfortable and quick drying. You can wear them indoors and outdoors and relaxing water on or professional camping. It is also a must have for beach summer vacation. तो ये जो शूज़ है ना, बहुत बहुत अच्छा है। लाइक मुझे सीक्वे ने ये शूज़ रिव्यू के लिए भेजा है, तो काफ़ी अच्छा है और बहुत कंफर्टेबल भी है। बहुत जल्दी ये ड्राई भी हो जाता है जब हम वाटर एक्टिविटी करते हैं, या तो
वाटर के आसपास जब हम लोग वॉकिंग भी करते हैं तो काफ़ी कंफर्टेबल है। तो आप इसे सीकवे के वेबसाइट से आप इसे परचेज़ कर सकते हो। मैंने इसे अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है। साथ में अगर आप मेरा कूपन ऐड यूज़ करते हो तो आपको 20% ऑफ भी मिलेगा। तो बहुत ही अच्छा, लाइक मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। आप भी ट्राई कर सकते हो। अगर आपको चाहिए तो आप ये लिंक में जाके ख़रीद भी सकते हो। तो हम लोगों ने काफ़ी मज़ा मस्ती किया ये छोटे से स्प्रे पार्क में। वैसे तो ये बच्चों का ही था, बट हम लोगों ने भी थोड़ा सा मज़ा कर लिया। और अभी थोड़ा सा हम लोग गेम खेल रहे हैं, क्योंकि अगर कैंपिंग में आते हो इस तरीके का एक्टिविटी नहीं करते हो तो काफ़ी बोर हो जाता है। तो अभी हम लोग यही सब थोड़े थोड़े गेम खेल रहे हैं। কিন্তু গেছে ঠিকই দিকে গেছে। এই মাথা, আমার তো মাথা ঘুরে যাবে, বাপরে বাপ। হলো হলো হলো, দ্যাটস ইট। হ্যাঁ, এবার রানটা নাও আর দাও। এই বদমাশি হচ্ছে না, না এটা চিটিং হচ্ছে, এইটা চিটিং হচ্ছে। চলো এবার সোজা সোজা, হ্যাঁ এই ওটা উপরে তুলে রাখতে হবে, তুলে রাখতে হবে না, সোজা করে রাখো। চলো চলো চলো, হাতে যেমন লাঠি নিয়ে, হ্যাঁ এরকম সোজা। হ্যাঁ ঠিক আছে, চলো যাও, এবার মার মার মার। 3 4 5 এই ও সব পারবে না। 7 বলো, ও ঠিক মনে মনে গুনছে, গুনে রেখেছে। বাহ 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 বাহ, সাকসেস হয়ে একটু টাচ হয়ে গেছে। এটা সাকসেস হিসেবে ধরো, ক্যালকুলেট করে নিও কিন্তু। এখানে ভিজাচ্ছে কিন্তু ওই গাড়িটা না মানলি ঠান্ডা নিয়ে চলছে। ভাই ওরা সাইড থেকে কমেন্ট করতে বারণ করছি, তাও ওরা সাইড থেকে কমেন্ট করে। কি কথা বলছো বুঝতে পারছো না? গুদগুদি লাগছে ওর। কাতুকুতু লাগছে? হ্যাঁ দাঁড়া দাঁড়া, আচ্ছা আচ্ছা আচ্ছা, এই সোজা করে দাও, একটা হাফ টান দাও, হাফ টান। ও কাতুকুতু লাগছে ওর। না না, এটা একটু হাতে ধরে। এবার না এবার না এবার সোজা করে। এবার যা এবার যা। উপরে তোল, উপরে তোল, লাঠিটা উপরে তুলতে হবে। হ্যাঁ এরকম রাখতে হবে। এবার যা, চল। চল, ঠিক যাচ্ছিস। এই কোনো কমেন্ট হবে না। আচ্ছা আচ্ছা, ইস, হ্যাঁ খোলা যাবে না, না খোলা যাবে না। লাঠির বাড়ি মারতে হবে, তারপর খুলতে হবে। হ্যাঁ ए माँ! अरे अभी अभी शाम का टाइम है और लग रहा है कि क्या कुछ करें। तो अभी हम लोगों ने सोचा था, पहले से ही सोचा था कि हम लोग खाएंगे झाल मुड़ी, क्योंकि थोड़ा सा डिनर अगर अलग तरीके का करें तो बहुत अच्छा लगता है। और हम लोग वहाँ से घर से मुरमुरा लेके आए थे, चनाचूर लेके आए थे और अनियंस वगैरह लेके आए थे। तो हम लोग यही अभी शाम के टाइम में ये खा रहे हैं। और फीलिंग आ रहा है जब हम लोग छोटे में कहीं पे जाते थे तो इस तरीके का झाल मुड़ी खाते थे। यही सब बात कर कर के हम लोग कर रहे हैं।
तो बस अभी मेरे हस्बैंड को मिल गया है छोटा छोटा फ़िश। तो नेट था घर में, मतलब गाड़ी में, तो हम लोगों ने सोचा कि चलो थोड़ा सा देखते हैं। उन्होंने बहुत सारे छोटे छोटे फ़िश पकड़ा, तो काफ़ी अच्छा लग रहा था देख के। और बच्चे तो बहुत ज़्यादा खुश हो गए, क्योंकि इस तरीके की एक्टिविटी बच्चों को काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये जो फैमिली कैंपिंग है ना, काफ़ी अच्छा रहा। तो देखिए बहुत सारे छोटे छोटे फ़िश घूम रहे थे, तो बस थोड़ा सा उन्होंने पकड़ा। बच्चे भी बहुत एक्साइटेड हो गए देख के। तो आसपास का व्यू कुछ इस तरीके का था। पेंसिल्वेनिया कैंपिंग बहुत ही अच्छा रहा हम लोगों का, और बहुत मज़ा मस्ती किया। आप लोग भी अगर आसपास न्यू जर्सी एरिया में रहते हो तो यहाँ पे जा सकते हो। ये फैमिली कैंपिंग है पेंसिल्वेनिया में। तो वीडियो एंड करते हैं। होप करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगेगा। सो अगर अच्छा लगता है तो लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो मिलती हूँ और एक वीडियो के साथ। तब तक खुश रहिए, अच्छे रहिए, अपना खूब सारा ध्यान रखिए। बाय बाय।